स्टार्टर्स गाड़ी है और इसमें एक आवाज़ आ रही है जो कि यहाँ से है। ये अल्टरनेटर साइड से आवाज़ आ रही है धुआं की, और ये रेस देने पर और बढ़ती है। इसकी आवाज़ है इसमें, तो इसमें अल्टरनेटर की आवाज़ लग रही है। पहले अल्टरनेटर भाई हमारा ले आया ही है, इसको चेंज करेंगे फिर दोबारा सुनाते हैं कैसी आवाज़ आएगी। बोला इसका पुराना अल्टरनेटर, और ये है दूसरा लेके आए हैं ये रिपेयर करके। तो अब ये लगाते हैं, जब आवाज़ देखेंगे इसकी चला के क्या है। पहले जो आवाज़ आ रही थी और अब अल्टरनेटर हमने चेंज कर दिया है। अब देखो कोई आवाज़ नहीं है इसमें, जो आवाज़ आ रही थी वो सारी आवाज़ ओके हो गई है। तो इसमें क्या निकला फाइनली, इसका अल्टरनेटर ख़राब निकला, उसका बैरिंग टूट गया था। हमारी इस गाड़ी में ये दिक्कत निकली है।